एक बार गांव में एक बूढ़ा फकीर आया। उसने गांव के बाहर अपना आसन जमाया। वो बड़ा होशियार फकीर था। वो लोगों को बहुत सी अच्छी अच्छी बातें बोलता था। थोड़े ही दिनों में वो मशहूर हो गया। सभी लोग उसके पास कुछ न कुछ पूछने को पहुंचते थे। वो सबको अच्छी सीख देता था। गांव में एक किसान रहता था। उसका नाम गोपाल था। उसके पास बहुत सी जमीन थी, लेकिन फिर भी गोपाल सदा गरीब रहता। उसकी खेती कभी अच्छी नहीं होती। धीरे धीरे गोपाल पर बहुत सा कर्जा हो गया। रोज महाजन उसे रुपए के लिए तंग करने लगा, लेकिन खेतों में अब भी कुछ पैदा नहीं होता था। गोपाल खुद तो खेतों में बहुत कम जाता था। वो सारा काम नौकरों से लेता था। उसके यहाँ 2 नौकर थे। वो जैसा चाहते वैसा करते। आखिर महाजन से तंग आकर गोपाल ने अपनी आधी जमीन बेच दी। अब आधी जमीन ही उसके पास रह गई है। जिन खेतों में बहुत कम पैदावार होती थी, वही गोपाल ने बेच दिए थे। जिस किसान ने उसकी जमीन ली थी, वो बड़ा मेहनती था। वो अपना सारा काम अपने हाथों से करने की हिम्मत रखता था। जो काम उससे ना होता, वो मजदूरों से कराता, पर रहता सदा उनके साथ ही। वो कभी अपना काम मजदूरों के भरोसे नहीं छोड़ता था। पहले ही फसल में उस किसान ने उन खेतों को इतना अच्छा बना दिया कि उनमें चौगुनी फसल हुई। गोपाल ने जब ये देखा तो वो अपने भाग्य को कोसने लगा। इधर उस पर और भी कर्जा हो गया और उसको बड़ी चिंता रहने लगी। आखिर एक दिन वो भी उस फकीर के पास गया। उसने बड़े दुख के साथ अपने दुर्भाग्य की कहानी फकीर से कह सुनाई। फकीर ने सुनकर कहा, अच्छी बात है, कल हम तुम्हें बताएंगे। गोपाल चला आया। उसी रात को फकीर ने गांव में जाकर गोपाल की दशा का सब पता लगा लिया। दूसरे दिन उसने गोपाल के पहुंचने पर कहा, तुम्हारे भाग्य का भेद सिर्फ आ जाओ और आओ में है। वो किसान आओ कहता है और तुम जाओ कहते हो। इसी से उसके खूब पैदावार होती है और तुम्हारे कुछ नहीं। गोपाल कुछ भी ना समझा। तब फकीर ने फिर कहा, तुम खेती का सारा काम मजदूरों पर छोड़ देते हो। तुम उनसे कहते हो जाओ ऐसा करो, पर खुद ना उनके साथ जाते हो ना काम करते हो। पर वो किसान मजदूरों से कहता है आओ खेत चले। वो उनके साथ साथ जाता है और साथ साथ मेहनत करता है। मजदूर भी उनके डर से खूब मेहनत करते हैं। तुम्हारे मजदूरों की तरह वो मन माना काम नहीं करते। इसीलिए अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे खेतों में भी खूब पैदावार हो, तो जाओ छोड़कर आओ के अनुसार चलना सीखो।